हेलो फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं एक्चुअली हमने यहाँ पे ग्लेजिंग यूज़ किया हुआ है, विंडो लगाया हुआ है। एक इसके पीछे आपको वॉशरूम है। आप ये मत सोचना कि यहाँ की बाहर की अंदर की चीज़ें बाहर से दिखेगी, क्योंकि यहाँ पे हमने एक सैंडविच ग्लास यूज़ किया, इसमें हमने कर्टेन यूज़ किया हुआ है ऑलरेडी। और इसमें आप ये देख सकते हैं, ये हमने क्या यूज़ किया, एक्चुअली ये वायु है। इसमें से क्या होगा कि आपका जो बाहर का एयर, फ्रेश एयर होगा, वो अंदर की तरफ जाएगा। इससे नेचुरल एयर जो है आपको फ्रेश एयर वॉशरूम में मिलेगी इस वायु को लगाने से। तो आप ये अपने घरों में, अगर आप अपना घर बना रहे हैं तो उस घर में आप ये लगा सकते हैं, जो कि आपको वॉशरूम में नेचुरल एयर मिल पाएगी। थैंक यू।